क्या आप जानते हो कि चिड़िया खाना खाने के बाद एक छोटा सा पत्थर भी खाती है, तभी तो पेट पूरा भरता है? ऐसा नहीं है। दरअसल ज्यादातर बर्ड्स के हमारी तरह दांत नहीं होते, तो वो छोटे छोटे नुकीले टेस्टी पत्थर सटक जाती हैं, जो कि सीधा पहुंचते हैं अंदर गिजर्ड नामक हिस्से में, और यहीं खाना भी पहुंचता है। फिर ये गिजर्ड सिकुड़ता है और उन पत्थरों को आपस में रगड़ रगड़ के खाने को पीस देता है और आगे गलियों में भेज देता है, जहाँ से गुजर के वो आपके ऊपर गिरता है। लेकिन पत्थर कहाँ जाते हैं? दरअसल जब पत्थर घिसकर नुकीले नहीं रहते तो चिड़िया उन्हें उल्टी करके वापस निकाल देती है।